बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना। आज राति बदली पाग विभिन्न जिले में वर्षा संभावना 12टी जिले में झड़ वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुं नरसिम्हा क्रिएशंस पेज तेज यहाँ कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज वीडियो रे आपण मैंने जानीपर तेज आपण मैंने जानापी वीडियो को शेष पर्यटन देखूँ ता पूर्व यह वीडियो गोटे लाइक करूँ जदि पार्टी आपणकर सांगसाथी मानक वीडियोटी को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी आमर चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता। तेज पश्चिमा झड़ प्रभाव में आज राति पुणी बदली पाग आसंता काली राज्यर किछि स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। तेबे झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज संबलपुर देवगढ़ आदि जिले में मध्यमरू प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। आसंता काली सोनपुर बौद्ध कंधमाल नयगढ़ खोर्धा पुरी जिले में प्रबल वर्षा हो पारे। सेहीपरि आसंता काली सकाळे मध्य कुहुड़ी पड़ी पारे। उपकूल ओडिशार किछि स्थान में घन कुहुड़ी नहीं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पूर्वानुमान करिछि। तेबे वर्तमान सक्रिय थिबा पश्चिमा झड़ प्रभाव में आसंता काली ठारू वर्षा हेबाकु थिबा बेले आज राति आउ एक सतेज पश्चिमा झड़ देशर उत्तर पश्चिम भाग को प्रभावित करने संभावना रही। तेबे अन्यपक्षे आगामी 3 दिन में 3 ରୁ 4 डिग्री जाए रातिर तापमात्रा रे वृद्धि हो पारे। एने आंचलिक पाणीपाग केन्द्र आकलन करिछि। तेबे आज ठारू घन कुहुड़ी आसंता काली अभ्यंतरीण एवं परदिन उपांतरू उपकूल जाए पश्चिमा झड़र प्रभाव आगामी 3 दिन में 3 ରୁ 4 डिग्री जाए रातिर तापमात्रा रे वृद्धि संभावना। बर्तमान सक्रिय थिबा पश्चिमा झड़ प्रभाव में राज्य में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी। तेबे पुणी आज राति आउ एक सतेज पश्चिमा झड़ देशर उत्तर पश्चिम भाग को प्रभावित करने संभावना रही। बर्तमान पाणीपाग को नहीं ताजा लाटेस्ट अपडेट रिपोर्ट आग को नहीं अधिक डिटेल्स इनफर्मेशन आम चैनल सहित जोड़ी रहतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आगामी एक नुआ वीडियो से पर्यंत थैंक यू टेक केयर जय जगन्नाथ जय भारत।